वेलकम फ्रेंड, नसीर इलेक्ट्रो वर्ल्ड चैनल पे आपको वेलकम फ्रेंड। आज ये एलजी का टीवी आया है मेरे पास। ये ओरिजिनल एलजी है फ्रेंड, ये ओरिजिनल एलजी है। और फ्रेंड इसमें प्रॉब्लम ये है कि कुछ देर ये चलने के बाद जो है इसकी ऑडियो ख़त्म हो जाती है। मैं आपको चला के भी दिखाता हूँ। जी तो फ्रेंड, मैंने इसकी पावर दे दी है। अभी आप चेक कर लें, देखें इसकी ऑडियो वगैरह सब कुछ ठीक है, लेकिन एक कुछ देर चलने के बाद जो है इसकी ऑडियो ख़त्म हो जाती है फ्रेंड। तो आज मैं बताता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, और वीडियो जो है फ़िलहाल मैं पास कर दूँगा, क्योंकि इसे खोलना भी है और देखना है कि आगे ये जैसे ही फॉल्ट आता है तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर फॉल्ट कैसे आ जाता है। ये 5-10 मिनट चलने के बाद फ्रेंड जो है आवाज़ इसकी गुम हो जाती है, बंद हो जाती है। तो फ्रेंड मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। तो ओके फ्रेंड, आगे बढ़ते हैं वीडियो में। जी तो फ्रेंड मैंने टीवी को खोला है, इसे चेक किया है। तो फ्रेंड इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है ये आईसी ऑडियो में लगी हुई है इसकी। ये आप नंबर देख सकते हैं LV1116N। फ्रेंड ये आईसी है इसमें। या तो फ्रेंड इसको आप चेंज कर लें आईसी को, और या फिर फ्रेंड इसको जो है आप क्या एडजस्ट करना है। तो फ्रेंड इसको आप गौर से देखें, ये है आईसी वो। फ्रेंड इसके जो हैं आपने इस आईसी को जो है निकाल लेना है बाहर। फ्रेंड ये बाहर निकालने के बाद जो है आपने इस आईसी को निकाल देना है। आपने ये आउटपुट, ये पॉइंट और ये इनपुट, ये पॉइंट, इनको आपस में आपने मिला देना है। ये भी आउटपुट है राइट साइड और ये लेफ़्ट साइड, ये दोनों जो हैं आपने मिला देनी है। ये आईसी निकाल देना है, तो आपका ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। ऑडियो जो है मिसिंग नहीं करेगा ये। तो फ्रेंड मैंने अभी आईसी निकाली नहीं है, लेकिन इसके साथ के जो है मैंने फ़ॉल्ट कई बार पहले भी निकाला है इसके अंदर से। तो फ्रेंड आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। बेल नोटिफिकेशन जो है आपको ऑल पे ठहरा देना है, ताकि आपको जैसे ही नई वीडियो आए आपके पास उसका जो नोटिफिकेशन मिलता रहे सबसे पहले। थैंक यू फ्रेंड। कहाँ लगाऊं? देखो जी फ्रेंड, तो आप देख सकते हैं कि मैंने आईसी निकाल दी है। मुझे वीडियो दोबारा बनानी पड़ गई है कि ताकि मैं आप अपने दोस्तों को जो है लाइव दिखा सकूं। तो इंतजार किस बात का है? अभी फोन उठाइए और अपना प्लॉट बुक करवाएं। प्रोजेक्ट फल जलील मेरे बर्स। जी तो फ्रेंड मैंने ये आईसी निकाल ली है। ये देखें, ये आईसी बाहर है इसकी। मुकम्मल एहतियात और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारा मशवरा मोर्टीन स्प्रे। इसका ताकतवर फॉर्मूला 100% जंगली मच्छरों के। ये देखें फ्रेंड, मेरा टीवी जो है। डॉक्टर्स की नंबर 1 चॉइस। जी तो फ्रेंड आपने देखा कि मेरा टीवी चल रहा है। तो जस्ट फ्रेंड आपने, जैसा कि मैंने आपको समझाया है, तो आपने जस्ट यही करना है और आपका फॉल्ट जो है टीवी ओके हो जाएगा। साउंड आपका प्रॉब्लम ख़त्म। ओके, थैंक यू फ्रेंड। बदलते मौसम के बीच में बीमारियां बढ़ने का डर